आप सभी लोगों को पता है कि जयपुर हादसे में कई लोगों की जान जा चुकी है, लेकिन हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि भगवान उनकी आत्मा को शांति दे और जो लोग इसमें बच चुके हैं वो जल्द से जल्द स्वस्थ हो जाएं। कई लोगों की इस हादसे में जान गई है और कई लोग इसमें गंभीर रूप से घायल भी हो चुके हैं। भगवान ऐसा हादसा दोबारा ना हो किसी के साथ, हम ऐसी प्रार्थना करते हैं भगवान से। बाकी दोस्तों, अगर आप लोग भी रोड पे चलते हैं, कहीं भी चलते हैं, तो आप भी थोड़ा सेफ्टी का ध्यान रखें, जिसकी वजह से आपकी और आपकी जान, आपकी फैमिली की जान हमेशा बची रहे। जब भी चले सतर्क होकर चलें। धन्यवाद।